क्यूट लल्ला पैरट में आपका स्वागत है। सब कुछ छाता पर रखे हुए हैं, बाकी सब देखिए वहाँ पर है। सब देखिए टकला टकली सब है, सब कोई है। और एक को मैंने उड़ा दिया था, एक को मैंने सुबह में ही लगभग के बज रहा था, मिनिमम 10 या 10:30 हो रहा था, उड़ा दिया था उसको खाना वाना दे के। और बाकी यहाँ पर देखिए ये है, टकली है और मोटा है, और वो है बांसुरी के साथ जो रहती थी ना, वही है। देख रहे हैं यहाँ पर सबको धो दे दिया था, और वो कहाँ है मेरे को पता ही नहीं चल रहा है। देख रहे हैं पीपर पर भी नहीं पता चल रहा है, न वो सूखा हुआ पेड़ पर पता चल रहा है। होगा कहीं पे खाना वाना खा रहा होगा, खाएगा तो खिलाएगा। ओके बाय बाय, यही दिखाना चाहते थे, है ना मिठू। ओके बाय।